दोस्तों ये है प्रोपेल का 470 ETR। ये इतना बड़ा ट्रक एक ईवी ट्रक है। इस ईवी ट्रक में आपको मिल जाता है रियर व्यू कैमरा विथ माइक, जिसकी आवाज़ आप कैबिन में क्लियरली सुन सकते हैं। इस गाड़ी में आपको फास्ट चार्जिंग, ADAS और क्रूज कंट्रोल जैसे फीचर मिल जाते हैं। ये गाड़ी 7 स्पीड ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन के साथ आती है। इसका मतलब इस गाड़ी में नो क्लच। वही इस गाड़ी के ग्रॉस कॉम्बिनेशन वेट की बात की जाए तो इस गाड़ी में आपको 55 टन का ग्रॉस कॉम्बिनेशन वेट मिल जाता है। ये गाड़ी आपको कैसे लगी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, और ऐसे और वीडियोस देखने के लिए ट्रक बसेस चैनल को फॉलो करना मत भूलिएगा।